मियाँ दाद मोरंद गोट जितने असा कैंप है, हमने जहाँ कैंप लगाई है आप देखें, पंखा नहीं था, बिजली नहीं थी, गर्मी थी, तो गांव के लोग जो है ये सोलर सिस्टम ये गांव का बंदा लेके आया। गोठ जो माण्हू खणी आया हुआ त सोलर सिस्टम कमाल करे छॾियनि।